एवरीवन, दिस इज़ सुमन सिंह। जैसे कि आप जानते हैं कि आज मेरा फर्स्ट ब्लॉग अपलोड होने वाला था, बट मॉर्निंग में कुछ चीज़ें मेरी छूट गई। अपलोड होगा बट मॉर्निंग में कुछ चीज़ें छूट गई, जैसे कि मेरा वोकअप टाइम क्या था, मैंने रियाज़ कैसे किया, कितना किया, मैंने पढ़ाई कितनी की, काफ़ी चीज़ें थोड़ी चीज़ें मेरी छूट गई। बट अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, 7:30 हुआ है एंड अब से लेके रात के 11 बजे तक का मेरा पूरा रूटीन मैं अभी शेयर करूँगी। एंड मेरे कितनी स्टडी सेशन होती हैं एक दिन में, किस तरीके मैं अपनी पढ़ाई को मैनेज करती हूँ, ऐसे सिचुएशन में भी मैं मोटिवेट कैसे रहती हूँ, एवरीथिंग मैं सब कुछ शेयर करूँगी। सो बने रहिए एंड बी हैप्पी। हमारा किचन सारा सामान रखा हुआ है और हमारा किचन ऐसा ही है, ज़्यादा स्टैंडर्ड नहीं है एंड वो भी अपना नहीं है बिकॉज ऑफ हम लोग रेंट के हाउस पे रहते हैं। बट अब रेंट दे रहे हैं तो किचन भी अपना ही है। ओके, सो अभी हम लोग बना लेते हैं सब्जी। मिर्च अभी हम कट कर लेंगे, देन उसके बाद सब्जी बनेगी। एंड पापा मेरे लिए क्रीमी बिस्किट लाए हैं। सो ये होगा एंड हमें टेढ़े मेढ़े अच्छे लगते हैं, सो थोड़ा सा वो लेंगे एंड थोड़ी सी लाई होगी बिकॉज ऑफ मम्मी डाइट पे है, तो मम्मी वाला जो डाइट का भी होता है वो भी हम खा रहे थे। फर्स्टली हम लोग लेंगे अपना सब्जेक्ट फिजिक्स बिकॉज ऑफ इट इज़ सो लेंथी और है ना। सो फर्स्टली इसको लेंगे हम। देन मुझे नहीं पता बिकॉज आई एम नॉट अ आवर ओरिएंटेड पर्सन। मेरा जितना भी टारगेट है कि मुझे इतने टॉपिक्स आज कवर करने, मैं उसे कवर करूँगी। देन चाहे फिर कितना भी टाइम हो, तो मैंने कुछ टॉपिक्स अपने सेलेक्ट करके रखे, सो स्टार्ट बिकॉज ऑफ पेन होने लगा था। बट अब फिर से हम लोग स्टार्ट करते हैं। वैसे टाइम कितना हुआ है, टाइम हुआ है अब 11:09 और मैंने छोड़ दिया था 10:30, नहीं हाँ 10:30 ही मान लो, 40 था। सो अब फिर से स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ, जस्ट स्टार्ट।
हमारे दिन का सेकंड सेशन। वैसे तो थर्ड है बट मॉर्निंग वाला काउंट नहीं किया, सो सेकंड ही है। सो इस सेशन में हमारा सब्जेक्ट होगा बायोलॉजी। पहले हमने पढ़ी फिजिक्स एंड अब पढ़ेंगे बायोलॉजी, एंड एक दिन में हम 2 ही आज का दिन पूरा बहुत बिजी था एंड सब कुछ अच्छा ही अच्छा हुआ। और अब बज चुके हैं 9:30 एंड अभी हमको वीडियो एडिट करना है, देन उसको अपलोड करना है। सो काफ़ी टाइम लगेगा। सोने का टाइम 10:30-11 ही हो जाएगा आराम से। सो आज के लिए तो इतना ही एंड